हे गाइस, फर्स्ट ऑफ ऑल व्लॉग बहुत लंबे टाइम में बहुत बड़ा गैप आ गया क्योंकि मैं हूँ बहुत बड़ा आलसी। बट अब से ट्राई करूँगा कि फास्ट फास्ट जल्दी जल्दी शूट करके एडिट करके आपके लिए मैं अच्छे इंटरेस्टिंग व्लॉग लाऊँ। उससे पहले कुछ बताना चाहता हूँ, आज है दिवाली 2025। बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है क्योंकि मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि हमको आया है फिलिप्स की तरफ से कोलैब। फिर हमको हमारे रुपेश भाई वो हमारे लिए सेलिब्रेशन लेके आए हैं और ज़िंदगी में पहली बार मैंने अपने लिए एक अच्छी कैब पे खर्चा किया है। और सबसे बड़ा खर्चा मैंने अभी तक किया है जो कि है हमारा ये लैपटॉप, क्योंकि मैंने कुछ टाइम पहले ही लिया था। और मेरा भाई मेरे लिए जर्मनी से लेके आया है फॉसल की वॉच, मस्त लग रही है। एंड लास्ट चीज, बाय द वे दिस वीडियो इज रिकॉर्डिंग बाय ऑस्मो DJI का ऑस्मो एक्शन 3। और मैं एक चीज़ और बताना भूल गया, मेरा भाई ये शूज़ लेके आया था बाहर से फ्रॉम जर्मनी। बहुत बहुत मस्त शू है। गाइस आज हम आए हैं टीरी उदयपुर। ये हमने वैले पार्किंग दे दी है। आगे गोल्फ कार्ट। ओके जी वहाँ से एक गज्जू कर रहे हैं ना क्या क्या हो रही है? कभी ये सोचता हूँ खुद से बातें ना करूँ मैं, इस दिल को टोकता हूँ झूठे वादे ना करूँ मैं। ये कैसी जिंदगी है, गम है फिर भी आंसू नहीं है। ये कैसी रातें हैं, अंधेरा है पर चांद नहीं है। ये क्या मुसीबतें हैं जिनका कोई हल नहीं है। ये कैसी बंदगी है, चैन एक पल नहीं है। क्या खुश हूँ मैं अपने खोखले मकान में, क्या खुश हूँ मैं ऐसे सर फिरे जहान में। क्या पा लिया अपने सपनों को कुर्बान करके, क्या पा लिया ऐसे बेखुदी से जाम भर के। किसी जगह दिल में अब भी आग बाकी है, वो फिर खड़ा उसे बुझाने हाथों राख भर के। मैं हूँ कहीं का नहीं करूँ तो क्या मैं करूँ। बॉटल का कलेक्शन देखो, पूरी लाइन में लगा रखा है कलेक्शन। अरे ये तो रहा। अच्छा, ये लोगों को बोलते कि लिफ्ट में नहीं आना है, ऐसा क्या बोलते हैं? अरे वो सीढ़ियों से गए ना, अपने को लिफ्ट में भेजे। नहीं, सब जगह तो कल्याण भी जाएगा ना ज्वेलरी लेने। मम्मी उठाना मत प्लीज़, फ्रेश ही है ना। हाँ है नहीं, फ्रेश नहीं है। नहीं भाई कॉफी। अच्छा
हाँ वो नीचे रोज़ की पत्तियाँ होगी ना, वो फ्रेश होगी। वाह भाई पूरा माउंटेन का व्यू भाई तुम्हें नहीं दिख रहा। हाँ वो देखो, दिस इज ओडेपुरी। क्या नाम है? ओडेपुरी। ओह डैम। हाँ सही तो है। भाई दिस प्लेस इज गुड भाई। अभी देखते हैं यहाँ का खाना कैसा होगा। भाई आप ये देखो, ये वो ऐसा माइनक्राफ्ट के वो होते हैं ना अपन जब जहाँ टॉर्च लगाते हैं, सेम वैसा। मम्मी का फोन है तेरा फोन? मेरा ही है। तेरा 14 प्रो मैक्स है? 13 प्रो मैक्स। 13 है? हाँ हो गया, 2 साल हो गए ना फ़ोन को। हाँ भाई मैंने ले लो। दिस इज द मेन्यू। पिज़्ज़ा देखना है। किससे हो गया? क्या हुआ क्या? कैमरा पे भी लेमिनेशन चढ़ा दिया, उसी जैसे तो नहीं होता है। कौन सा लेमिनेशन? नहीं चढ़ा है। कुछ चिपकाया था। नहीं नहीं, सेल्फी अच्छी नहीं आती है। सेल्फी खींच के देखना। निकल लेगा। वाइल्ड मशरूम रिज़ोटो। सोटो तेरे को पता है क्या होता है? गज्जू खाएगा तो नॉनवेज खाएगा ना। ये कर लेना। चिकन टिक्का, ऑलिव पेपर पिज़्ज़ा। चिकन टिक्का। ये भी कर सकते हैं, लसागना। नहीं कौन सा? भिखारी थी। लसागना। सागना नहीं होता है। क्या होता है? लसागना सागना नहीं होता, लजानिया। लजानिया। सही है भाई। तेरे गले पेट से कुछ ना जाए। स्पागेटी, स्पेगेटी, स्पेगेटी पेने। पेने, फिचूनी, फुसिली, मम्मी का फोन है ना? बर्गर। प्राइस तो मस्त है यार। चिकन को प्रॉपर चिकन में सूप वाला है। तेरे चम्मच से ये लो। मम्मी को पापड़ दे दो बस। हमको तो सूप आया भाई। हम लोग तो आते रहते हैं ना मम्मी यार, ये तो। हाँ मम्मी तो अपनी सहेलियों के साथ सारी महंगी महंगी जगह जाती है। मम्मी अपनी सहेलियों के साथ महंगी महंगी जगह जाती है। कहाँ पहले मम्मी वहाँ जाती थी, कौन सा अपना सेक्टर 4 में मेन रोड पे। चाय भाई दिस इज 1000 रुपीज। वो प्याज है। मसाले वाले। हाँ, इधर एक ही आया। मम्मी ग्रीन चटनी ला रही थी ना वो। चटनी है ना इसके साथ सॉस। हाँ अगर हमको ये भी समझ नहीं आता। मेरे को लगा ये ये भी समझ नहीं आया। पेड़ा वगैरह। ग्रीन चटनी अच्छी से, ग्रीन चटनी खा सकते हैं। सही तो बात है। नहीं मैं तो देख रहा हूँ। ये देखो यहाँ का ये वॉशरूम है। ओके, तो अभी ऐसा है कि अभी तक जितना भी खाना खाया मैंने, फिश खाया मैंने, कुछ दही के वड़े टाइप कुछ खाया, और मेरे को टीवी का खाना बिल्कुल पसंद नहीं। ये जो चीज़ रहती है ना कि बड़ा होटल है तो खाना मस्त होगा, बट एवरेज भी उससे भी नीचे है। अभी हमने लाल मांस और रोटी नान मंगाया, वो खाते हैं, उसके बाद मैं बताता हूँ अगर मेरे को पसंद आता है तो। भाई ये देखो वॉशरूम। भाई मेरे स्कूल में होता ना, कॉलेज में होता है तो सब उठा के घर ले जाते। भाई क्या है
इसके अंदर क्या है? लॉक होगा नहीं भाई, घर ले जाओ क्या? भाई तुम ये देखो, ये चीज़ भी वैल्यूएट की है। वैसे मेरे नए शूज़ कैसे लग रहा है? न्यू शूज़। ये तुम्हारा भाई है। और ये बताऊँ घड़ी कैसी है? भाई सच्ची बोलूँ, इससे अच्छा वॉशरूम मेरे को मेरे कॉलेज का लगता है, क्योंकि उसमें मेरे को हगने में मज़ा आता है। हाँ ये वाला कर लेना थाई करी, पर क्वांटिटी कम आएगी ना, ठीक है। क्योंकि अपना सब कुछ नॉन वेज है, हरे सूप तक नॉन वेज है। मम्मी कहाँ गई है वॉशरूम? भाई कॉम्प्लीमेंट्री दिया है। मम्मी कैसा लगा? अच्छे फ्री की चीज़ें हमेशा अच्छी लगती है। गाइस हमने खा लिया है, फ़ोटो खिंचा लिया है। अभी आज ना ये ताज अरावली जो यहाँ का ना ओनर का बर्थडे, तो ये देखो ये पूरा गाना वाना चल रहा है, ये उसके लिए पूरा ऑर्गेनाइज कर रखा है। अभी हम आए हैं टुकाड़े सब खा रहे हैं गोलगप्पे, क्योंकि वो खाने के बाद किसी का पेट भरा है नहीं, और वहाँ पे ऊपर से 4,000 रुपये लग गए। अभी सब गोलगप्पे खा रहे। क्या वीडियो बना रहा हो तो वीडियो क्या कर रहा है? सेव पपड़ी